Assalamu alaikum students, today I will teach you the anatomy of reproductive system. Male reproductive system. The male reproductive system organs are the pubic bone. You can see here there is a bone which is called the pubic bone, ductus deferens, which is connected from the seminal vesicle towards the scrotum. Then penis, spongy urethra. From here you excrete out your urine, bladder, seminal vesicle, prostate gland, epididymis. The epididymis is located in the testes, and there is a scrotum. I will tell you the functions of all these structures later. Then coronal section of the penis. You can see here, this is a cross-sectional view of the penis, like superficial dorsal vein. You can see here that there is an up position of the superficial dorsal vein, then deep dorsal vein and the dorsal artery. The blood flow from the whole body comes towards the penis during hormonal stimulation, comes from the dorsal artery and through dorsal vein. Okay, then now there is a structure which is called the superficial dorsal fascia and the deep Buck's fascia. The function of these two structures, dartos fascia or simply dartos, is a layer of connective tissue found in the penile shaft, foreskin and the scrotum. The penile portion is referred to as superficial fascia of the penis or subcutaneous tissue of the penis, while the scrotal part is the dartos proper. Okay, in the scrotum it consists mostly of smooth muscles. Scrotum consists of the smooth muscles, while the dorsal fascia or simply dartos, it is also called the simply dartos, is a layer of the connective tissues. Ye connective tissues ki layers hoti hai, found in kahan paayi jati hai, in the penile shaft, foreskin mein, jisse circumcision karke wo skin utar di jati hai bachpan mein babies ki, and scrotum. The penile portion is referred to as the superficial fascia of the penis or the subcutaneous tissue of the penis, while the scrotal part is the dartos proper. So scrotum mein jo hoti hai wo smooth muscle se bani hoti hai. Corpora spongiosa. What is the corpora spongiosa? A column of spongy tissue that runs through the shaft, body and the glands of the penis. This is a spongy tissue. Corpora spongiosa is a tissue. You can see that the corpora is a tissue that runs through the jo kahan paya jata hai, shaft, body and the glands of the penis mein. The corpus spongiosum surrounds the urethra, the tube through which urine and sperm pass from the body. The corpora cavernosa. What is the corpora cavernosa? Corpora cavernosa is the two masses of erectile tissues. ये erectile tissues की एक type होती है forming, जो क्या बनाती है bulk of the penis and the clitoris in the females. In the males it form the bulk of the penis and in the females it forms the clitoris. Now next, sagittal view of the penis. This is the sagittal view of the penis. You can see that this is the dorsal veins which surrounds the penis and the dorsal artery, superficial dorsal vein, deep dorsal vein, prepuce, frenulum, corpus spongiosa, which I tell you later, and the corpora cavernosa. Corpora cavernosa forms the bulk of the penis. Like all the penis is made up of the erectile tissues, which is called corpora cavernosa. Okay, these are all are the erectile tissues. Here you can see that the prepuce layer and the frenulum is a tiny narrow piece of tissue that runs from the bottom of the penis head to the bottom of the shaft. At the bottom there is the frenulum and at the top there is a prepuce. These two layers form is so much delicate. ये इतनी delicate होती है कि ये इतनी कोई भी simple activity से tear हो सकती है, ठीक है? Like riding a bike or playing sports, etc. Study the next part. Sorry, there's a question. What do you call the secretions coming from the sebaceous glands of the inner layer of the prepuce? These are the erroneous secretions which comes from the sebaceous glands. Okay, these helps the tissues and organs. The answer of this question is that there are eukrine and apocrine sweat glands. Aapki body ke andar eukrine and apocrine naam ke kuch sweat glands hote hain, theek hai?
लेबिया मेजोरा इन वुमेन, वुमेन्स के अंदर लेबिया मेजोरा होता है एंड इन मैन देयर इज अ स्क्रोटम एंड प्रीप्यूज. ओके, व्हेन द इंटरनल टेम्परेचर ऑफ द बॉडी राइज स्वेट ग्लैंड्स एक्टिवेट एंड कॉजेज देम टू ल्यूब्रिकेट. ल्यूब्रिकेशन के प्रोसेस में ये इन्वॉल्व होते हैं सीबिशियस ग्लैंड्स जो होते हैं, ठीक है, विच आर फाउंड ऑन द इनर लेयर ऑफ द प्रीप्यूज. प्रीप्यूज के इनर लेयर पे सीबिशियस ग्लैंड्स होते हैं यूज फॉर द ल्यूब्रिकेशन व्हेन द बॉडी टेम्परेचर राइजेस. There is a phimosis. What is a phimosis? Phimosis is the only medical indication in doing circumcision. जब circumcision की जाती है तो जो raw layer होती है skin की, जो raw layer होती है जिसका कोई काम नहीं होता, उसे उतार दिया जाता है, ठीक है, circumcision करके during the baby की birth से 2 to 3 weeks के बाद. There is a non-retractable prepuce and small opening. Circumcision के कुछ फ़ायदे होते हैं, लाइक काफ़ी ज़्यादा एडवांटेजेस होते हैं रिलीजियस पॉइंट ऑफ व्यू से भी एंड सोशल पॉइंट ऑफ व्यू से भी. सर्कमसीजन आर दैट द ईजियर क्लीनिंग ऑफ द पेनिस. नंबर फर्स्ट एडवांटेज इज द ईजियर क्लीनिंग. नंबर सेकंड इज द डिक्रीज गेटिंग रिस्क ऑफ HIV सेक्शुअली ट्रांसमिटेड इन्फेक्शंस लाइक HIV हेपेटाइटिस यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शंस एड्स एंड सर्टन कैंसर्स. एंड अनदर इम्पॉर्टेंट बेनिफिट इज द प्रिवेंशन ऑफ फॉर स्किन प्रॉब्लम्स. The functions of the male reproductive organs are the production, maturation and storage of spermatozoa. It helps in the delivery of spermatozoa in semen into the female reproductive tract. Here is the diagram of scrotum and the testes. You can see here that these are the vas deferens. Tunica vaginalis. The scrotum is a pouch of pigmented skin, fibrous and connective tissue and smooth muscle. ये किस चीज़ से बनी होती है? कनेक्टिव टिश्यू से एंड स्मूथ मसल से. एंड द पिगमेंटेड स्किन लाइक पाउच है पिगमेंटेड स्किन का. इसके अंदर पिगमेंट्स बहुत हाई क्वांटिटी में पाए जाते हैं. इट इज़ डिवाइडेड इनटू टू कंपार्टमेंट्स ईच ऑफ विच कंटेन्स वन टेस्टिस वन एपिडिमिस एंड द टेस्टिक्यूलर एंड ऑफ द स्पर्मेटिक कॉर्ड. यू कैन सी हियर द डायग्राम of the scrotum and the testes. Number first, you can see that there is a dartos muscle. These are the muscles which helps in the erection. Then next one is the external spermatic fascia. Next one is the cremaster muscle, internal spermatic fascia, and next one is the vas deferens epididymis, you can see here, and the testes. तो इसका क्या फंक्शन होता है? द डार्टोस मसल इज अ सक्रोटल पार्ट ऑफ द डार्टोस फैसिका कंपोज्ड ऑफ स्मूथ मसल्स. ये स्मूथ मसल से बने होते हैं. इन द सक्रोटम द ट्यूनिका डार्टोस एक्ट्स टू रेगुलेट द टेम्परेचर ऑफ द टेस्टिकल्स विच प्रमोट्स स्पर्मेटोजेनेसिस. ये टेम्परेचर रेगुलेशन करता है. डार्टोस मसल जो है वो स्मूथ मसल से बना होता है. टेम्परेचर रेगुलेशन करता है टेस्टिक्यूल्स की, जो प्रमोट करती है स्पर्मेटोजेनेसिस, स्पर्म्स की प्रोडक्शन को प्रमोट करती है. इट डज दिस बाय एक्सपेंडिंग और कंट्रैक्टिंग टू रिंकल द सक्रोटल स्किन. ओके, नेक्स्ट वन इज द क्रीमेस्टर मसल. व्हाट इज द फंक्शन ऑफ क्रीमेस्टर मसल? ह्यूमन मेल्स में द क्रीमेस्टर मसल इज अ थिन लेयर ऑफ स्ट्राइटेड मसल फाउंड इन द इनग्विनल कैनाल एंड द सक्रोटम बिटवीन द एक्सटर्नल एंड इंटरनल लेयर्स ऑफ द स्पर्मेटिक फैसिका. स्पर्मेटिक फैसिका इंटरनल एंड एक्सटर्नल लेयर में जो है वो क्रीमेस्टर मसल पाया जाता है. आप देख सकते हैं यहाँ पर कि जो इंटरनल स्पेमेटिक फैसिका है एंड एक्सटर्नल स्पेमेटिक फैसिका है, इन दोनों के दरमियान में क्रीमेस्टर मसल है, ठीक है, और ये स्ट्राइटेड मसल से बना होता है. द क्रीमेस्टर मसल इज अ पेयर्ड स्ट्रक्चर देयर बीइंग वन इन ईच ऑफ द बॉडी. अब ये पेयर्ड स्ट्रक्चर है, अब ये एक साइड पे भी क्रीमेस्टर मसल है एंड दूसरी साइड पे भी क्रीमेस्टर मसल है. तो ये आप सिंपली याद रखें कि एक्सटर्नल स्पेमेटिक फैसिका एंड इंटरनल स्पेमेटिक फैसिका के दरमियान में क्रीमेस्टर मसल है, और क्रीमेस्टर मसल जो है वो दोनों साइड्स पे होता है, पेयर्ड है, दो पेयर्स बने हुए, ठीक है, सीक्री मास्टर मसल के. वैस डेफरेंस. अब वैस डेफरेंस कौन सा स्ट्रक्चर होता है? वैस डेफरेंस को आल्सो कॉल्ड डक्टस डेफरेंट. वैस डेफरेंट को डक्टस डेफरेंट भी कहा जाता है. ये क्या करता है? इट्स अ पार्ट ऑफ द मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम ऑफ मैनी वर्टिब्रेट्स. दीज डक्ट्स ट्रांसपोर्ट स्पर्म फ्रॉम द एपिडिडिमिस टू द एजेकुलेटरी डक्ट्स इन द एंटीसिपेशन ऑफ लाइक. इसका ये फंक्शन होता है कि ये क्या करता है, ये स्पर्म की ट्रांसपोर्ट कराता है एपिडिडिमिस से. जो वैस डेफरेंस आपको नज़र आ रहा है, यहाँ से एपिडिडिमिस से स्पर्म की ट्रांसपोर्टेशन करवाता है इजेकुलेटरी डक्ट्स में. देन इजेकुलेटरी डक्ट्स से ये एक्सक्रीट आउट हो जाती हैं.
Next one, the scrotum. Functions क्या है इसके? Supports and protects testes. Structure कैसा है? Skin and underlying superficial fascia, like dartos muscle in the dermis and the cremaster muscle continues with the abdominal wall muscles. इसमें ये बता रहे हैं कि ये मैंने आपको बताया था ना कि क्रीमेस्टर मसल जो होते हैं वो पेयर्ड में होते हैं, दो होते हैं. यहाँ पे शो हुए में दो पेयर्ड में क्रीमेस्टर मसल्स होते हैं. डार्टोस मसल जो होते हैं वो स्मूथ मसल्स होते हैं. एंड ये स्ट्रक्चर में आ जाता है इसका. इनवॉलेंट्री कंट्रैक्शन क्रीमेस्ट्रिक रिफ्लेक्स इन रिस्पॉन्स टू टेम्परेचर. जब टेम्परेचर की टेम्परेचर रेगुलेट होता है बॉडी का, हाई टेम्परेचर होता है ड्यू टू हार्मोनल सिक्रीशंस, तो क्या होता है? इनवॉलेंट्री कंट्रैक्शन होती है क्रीमेस्टर रिफ्लेक्स के थ्रू. देन सुक्रोटल सैक फॉर्म्स टू सेपरेट चैम्बर्स. सुक्रोटल सैक के दो सेपरेट चैम्बर्स होते हैं. ठीक है, अब आगे मैं आपको टेस्टिस. The testes are the male reproductive glands and are the equivalent of the ovaries in the females. Males में testes होती हैं and इसकी equivalent females में ovaries होती हैं. They are about 4.5 cm long and 2.5 cm wide with 3 cm thick and are suspended in scrotum by the spermatic cords. They are surrounded by 3 layers of tissue. Number first layer is the tunica vaginalis. Number second is the tunica albuginea and number third is the tunica vesiculosa. यहाँ पर आप देख भी सकते हैं कि जो क्रोनल सेक्शन ऑफ द टेस्टिस है तो डक्टस डेफरिन है. मैंने आपको बताया था कि डक्टस डेफरिन जो है वो स्पर्म्स को लेकर जाता है एपिडिडमिस के पास. ये देख सकते हैं आप, बॉडी है एपिडिडमिस की, ये बॉडी है एपिडिडमिस की, ये टेल है एपिडिडमिस की. ये बॉडी ऑफ द एपिडिडमिस में लेकर जाता है, यहाँ हेड तक लेकर जाता है. ठीक है, हेड में लेकर जाकर ये इफ्रन डक्ट्यूज या फिर इजेकुलेटरी डक्ट्स में उसे स्पर्म्स को पोर कर देता है एंड देन ये एक्सक्रीट आउट हो जाते हैं. या फिर अगर एक्सक्रीट आउट नहीं होते तो ये रीअब्जॉर्ब हो जाते हैं दोबारा से. थोड़े टाइम के बाद ये एजेकुलेटरी डक्ट्स में रहने के बाद ये दोबारा से बॉडी से रीअब्जॉर्ब कर लेती है अगर ये एक्सक्रीट आउट नहीं होते हैं तो. देन टेस्टिस इज द पेयर्ड ग्लैंड्स डिवेलप एडजेसेंट टू किडनीज. आप देख सकते हैं किडनीज के एडजेसेंट है. डिसेंडेड इनटू द सक्रोटम थ्रू इनजेन्यूअल कैनाल फंक्शन ऑफ द ग्यूबेरनेकुलम टेस्टिस. पेरिटोनियल लाइनिंग इज कैरिड अलोंग लाइनिंग ऑफ द सक्रोटम. स्पर्मेटिक कॉर्ड बंडल कंटेनिंग ऑल द डक्ट वर्क एंड द क्रिप्टोर्चिडिज्म. अब मैं आपको बताऊँ कि ये क्या चीज़ होती है. दिखाती हूँ ये जो लोब्यूल्स हैं, ये 1, 2, 3, ये जो बिल्कुल स्मॉल इंटेस्टाइन की तरह लोब्यूल्स बने हुए हैं, इसके अंदर आपके स्पर्म्स बनते हैं. ठीक है, स्पर्म्स आर प्रोड्यूस इन द सेमिनिफ्यूरस ट्यूब्यूल्स लाइक इन द लोब्यूल्स. सस्टेंटिक्यूलर सर्टोरी सेल्स मेंटेनेंस. अब ये क्या, ये कौन से सेल्स होते हैं? मेंटेनेंस ऑफ ब्लड टेस्टिस बैरियर. स्पेशल ह्यूमन फ्लूइड हाई इन सेक्स हॉर्मोन्स पोटाशियम एंड प्रोटेक्शन फ्रॉम इम्यून अटैक ड्यू टू स्पर्म स्पेसिफिक एंटीबॉडीज. अब जो स्पर्म्स हैं उनमें कुछ स्पेसिफिक एंटीबॉडीज होती हैं. ठीक है, तो ये जो होती है सस्टेंटिक्युलर सेल्स जो होते हैं जिसको सर्टोली भी कहा जाता है, तो ये उन एंटीबॉडीज को ये उसे प्रोटेक्ट करते हैं. ठीक है, ड्यूरिंग जब सेक्स हार्मोन्स रिलीज होते हैं. मेंटेनेंस ऑफ ब्लड टेस्टिस बैरियर स्पेशल ल्यूमन फ्लूइड हाई इन सेक्स हार्मोन्स पोटाशियम एंड प्रोटेक्शन फ्रॉम इम्यून अटैक. इम्यून अटैक को प्रोटेक्ट करता है. लाइक अगर कोई एक्सटर्नल जैसे कि इम्यून सिस्टम कब अटैक करता है किसी फॉरेन एंटीजन को, जब आपकी बॉडी के अंदर कोई फॉरेन एंटीजन आता है तभी वो एंटीबॉडीज जब रिकोगनाइज नहीं करती उस फॉरेन एंटीजन को, तो तभी तो इम्यून सिस्टम उसे अटैक करता है ना और इम्यून रिएक्शन होता है. लाइक इसी तरह मेल एंड फीमेल बॉडी के अंदर भी ऐसी होता है कि मेल्स के अंदर जो टेस्टिस होती हैं उसमें जो स्पर्म्स बनते हैं तो उसके अंदर एंटीबॉडी एक स्पेसिफिक एंटीबॉडीज होती हैं. ठीक है, अगर वो फीमेल की एंटीबॉडीज के साथ नहीं सिंक्रोनाइज कर रही तो वो एंटीबॉडी अटैक भी कर सकती है. लेकिन अगर वो कर रही है, सिंक्रोनाइजेशन कर रही है क्योंकि सर्टोली सेल्स उसमें प्रेजेंट हैं, हाई क्वान्टिटी में प्रेजेंट है, तो कोई इम्यून रिएक्शन नहीं होगा. वरना अगर सर्टोली सेल्स प्रेजेंट नहीं है तो इम्यून रिएक्शन होगा. सस्पेंड स्पर्मेटिड्स एंड सपोर्ट स्पर्मेटोजेनेसिस एंड स्पर्मियोजेनेसिस. फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन टेस्टोस्टेरोन वर्क वाया सर्टोली सेल्स. अब फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन मेल्स में नहीं होते, फीमेल्स में होते हैं, एंड टेस्टोस्टेरोन जो मेल्स में होते हैं वो सर्टोली सेल्स के थ्रू काम करते हैं.
जैसे मैंने आपको बताया दोनों में होंगे, फॉरेन बॉडी मेल में आए या फीमेल में आए तो इम्यून सिस्टम एक्टिवेट हो जाता है लाइक अनदर फॉरेन बॉडी के खिलाफ, और फिर वो रिकग्नाइज करता है कि ये फॉरेन ही है या हमारी बॉडी का ही कोई पार्ट है, लेकिन फॉरेन होगा तो वो फॉरेन से अटैक करेगा। सिक्रीशन ऑफ इनहिबिट टू स्लो स्पर्म प्रोडक्शन, ये क्या करता है, या तो ये सिक्रीशन करता है, इनहिबिट करता है या स्लो करता है स्पर्म की प्रोडक्शन को। सिक्रीशन ऑफ एंड्रोजन बाइंडिंग प्रोटीन, और एंड्रोजन बाइंडिंग प्रोटीन की सिक्रीशन करता है, एंड्रोजन बाइंडिंग प्रोटीन के थ्रू टेस्टोस्टेरोन रिलीज होते हैं। अगर एंड्रोजन बाइंडिंग प्रोटीन्स नहीं होंगे तो टेस्टोस्टेरोन मेल्स में रिलीज नहीं होंगे। देन एनाटॉमी ऑफ स्पर्मेटोजोन, दिस इज द स्ट्रक्चर ऑफ द स्पर्म। मैच्योर स्पर्म हैज थ्री पोर्शंस, हेड विद एक्रोसोम कंटेनिंग, हेड में एक्रोसोम होता है जिसके अंदर क्या प्रेजेंट होता है, स्ट्रक्चर है वो मैमल लाइक ह्यूमंस में होता है, और उसके अंदर डिग्रेडेटिव इंजाइम्स होते हैं जैसे कि हेलुरोनिडेज एंड एक्रोसिन। ये इंजाइम्स जो होते हैं ये क्या करते हैं, ये ब्रेक डाउन करती हैं जो फीमेल के अंदर ओवरी ओवम होती है ना, जब ये स्पर्म है ठीक है, स्पर्म की हेड के ऊपर एक्रोसोम है, ये जाएगा फीमेल के पास और फीमेल के जो ओवम होगा फीमेल का उसके ऊपर जाकर ये मैच्योरेशन करने के लिए, फर्टिलाइजेशन करने के लिए उसके ऊपर जाकर अटैच हो जाता है। तो एक्रोसोम के ऊपर ऊपर एक ऐसे डिग्रेडिव इंजाइम्स होते हैं जो क्या करते हैं, जो ओवम की मेम्ब्रेन होती है ना, ओवम भी तो यूँ खुलेआम तो नहीं पड़ा होगा, उसके ऊपर भी एक मेम्ब्रेन होगी, तो जो मेम्ब्रेन होगी ओवम के ऊपर उसे ये ब्रेक डाउन करेगा ठीक है, ब्रेक डाउन करके अंदर जाएगा और उसके न्यूक्लियस के साथ फर्टिलाइजेशन करेगा एंड स्पेशलाइज्ड फर्टिलाइजेशन होगी एक्रोसम के थ्रू ठीक है, ये हेड एक्रोसम। देन अनदर पोर्शन इज द मिडिल पीस विद न्यूक्लियस एंड अ लॉट्स ऑफ लाइक अनदर पोर्शन जो है वो न्यूक्लियस है, ये जो मिडिल में आपको नजर आ रहा है इसके अंदर न्यूक्लियस है और क्या प्रेजेंट है, जब ये न्यूक्लियस इसमें प्रेजेंट है तो न्यूक्लियस में क्या होता है, डीएनए होता है, तो यही डीएनए जो है वो एग के साथ कंबाइन करेगा और एक न्यू इंडिविजुअल क्रिएट करेगा ना, लाइक स्पर्म के जो हेड है उसमें एक्रोसम है, एक्रोसम क्या करेगा, सबसे पहले जो मेम्ब्रेन होगी ओवम की उसे ब्रेक डाउन करेगा और अंदर चला जाएगा ओवम के अंदर, फिर जो इसका मिडिल पीस है उसके अंदर न्यूक्लियस है या डीएनए कह सकते हैं आप, वो क्या करेगा, वो कंबाइन वो मिलेगा एग के साथ ठीक है, एग के साथ कंबाइन करेगा और क्या एक न्यू इंडिविजुअल लाइक एक न्यू ह्यूमन बनाएगा। द टिप ऑफ द स्पर्म हेड इज अ पोर्शन कॉल्ड एक्रोसम विच एनेबल्स द स्पर्म टू पेनिट्रेट द एग, यही बता रही हूँ कि जो पेनिट्रेशन होती है एग के अंदर वो एक्रोसम करेगा। द मिड पीस कंटेन्स द माइटोकॉन्ड्रिया विच सप्लाई द एनर्जी द टेल नीड्स टू मूव, एंड जो टेल है वो क्या करेगा, ये मूवमेंट देगा स्पर्म को, स्पर्म की जो मूवमेंट होती है वो टेल देता है, जो मिडिल पीस होगा उसमें डीएनए होगा, डीएनए जाकर एग के अंदर अटैक करके एग को और उसमें क्या करेगा एक न्यू इंडिविजुअल क्रिएट करेगा, एंड जो एक्रोसम है वो क्या करेगा, वो पेनिट्रेशन करवाएगा एग के अंदर। एपिडिडमिस, व्हाट इज द पोर्शन ऑफ एपिडिडमिस, एपिडिडमिस की ये स्ट्रक्चर है टेस्टिस एंड द एपिडिडमिस, यू कैन सी हियर 7 मीटर लॉन्ग, हेड सुपीरियर रिसीव स्पर्मेटोजोआ, बॉडी इज अ डिस्टल एंड इन्फीरियर एंड द टेल लीड्स टू डक्टस डेफरेंस, फंक्शन क्या है इसके, मोनिटर्स एंड एडजस्ट ट्यूबुलर फ्लूइड स्टेरोक्सिलिया, it monitors and adjusts the tubular fluid, it recycles damaged spermatozoa and stores sperm and facilitate maturation. Maturation, sperms जब बनते हैं तो वो mature form में नहीं होते ठीक है, जो maturation होती है sperms की like mature sperm जो कि fertilization के लिए helpful होता है वो epididymis में बनता है, then epididymis के through वो जाता है ejaculatory ducts में and then excrete out होता है। Another is the pathway of the sperm, what is the pathway of the sperm, सबसे पहले seminiferous tubules में ये बनता है, लाइक मैंने आपको बताया था कि जो 200 से 300 लोब्यूल्स जो हैं उसके अंदर सेमिनिफ्यूरस ट्यूब्यूल्स होती हैं, तो सेमिनिफ्यूरस ट्यूब्यूल्स के अंदर ये बनता है, देन ये जाता है टेस्टिस में, देन एपिडिडमिस में, देन वैस डिफरेंस, देन एप्यूला ऑफ द वैस डिफरेंस, देन इजेकुलेटरी डक, देन प्रोस्टेटिक यूरिथ्रा, देन मेम्ब्रेनस यूरिथ्रा एंड देन पिनाइल यूरिथ्रा एंड देन आउट हो जाता है ठीक है। अगर पिनाइल यूरिथ्रा से आउट नहीं होता तो ये दोबारा से रीअब्सॉर्ब हो जाता है बॉडी के अंदर। Then accessory glands provide for 95% of the seminal fluid. Seminal vesicles, what are the seminal vesicles? These are the paired on back wall of the urinary bladder. Tubular 15 cm produce 60% of the semen, hormones, fructose, etc. And activate sperm leading to motility. What is the prostate gland?
अक्सर सुना होगा कि प्रोस्टेट कैंसर हो जाता है, तो ये प्रोस्टेट ग्लैंड है जहाँ पे बहुत ही, जो कि बहुत ही सेंसिटिव होता है फॉर द कैंसर सेल्स टू ग्रो. लाइक 20-30% ऑफ द सेमिनल फ्लूइड इज फाउंड इन द प्रोस्टेट ग्लैंड. इट्स अ सिंगल डोनट शेप है. इसकी सिक्रीशन में, इसकी जब सिक्रीशन होती है तो ये क्या सिक्रीट करता है, ये सिट्रेट सिक्रीट करता है. सिट्रेट जो है वो एसिड है. सेमिनल प्लाज्मिन माइल्ड एंटीबायोटिक है. सेमिनल प्लाज्मिन ये सिक्रीट करता है. प्रोस्टेट स्पेसिफिक एंटीजन सिक्रीट करता है. प्रोस्टेट स्पेसिफिक एंटीजन किस लिए यूज होता है? प्रोस्टेट स्पेसिफिक एंटीजन एक प्रोटीन है जिस मेड बाय सेल्स इन द प्रोस्टेट ग्लैंड, लाइक बोथ नॉर्मल सेल्स एंड कैंसर सेल्स. प्रोस्टेट स्पेसिफिक ग्लैंड जो होता है वो एक प्रोटीन है जो कि प्रोस्टेट ग्लैंड में पाया जाता है. इसके अंदर सीमन होता है, बट अ स्मॉल अमाउंट इज ऑल्सो फाउंड इन ब्लड. या प्रोस्टेट स्पेसिफिक एंटीजन के अंदर सीमन होता है, लेकिन कुछ अमाउंट इसकी ब्लड के अंदर भी होती है. द प्रोस्टेट सेमिनल स्पेसिफिक एंटीजन लेवल इन ब्लड इज मेजर्ड इन यूनिट्स का नैनोग्राम्स पर लीटर. तो जब ब्लड टेस्ट किया जाता है तो देखा जाता है कि प्रोस्टेट स्पेसिफिक एंटीजन है या नहीं, लाइक फर्टाइल मेल जो है वो फर्टाइल है या नहीं, तो ये टेस्ट किया जाता है ब्लड टेस्ट फॉर द स्पेसिफिक एंटीजन, प्रोस्टेट स्पेसिफिक एंटीजन की डिटेक्शन के लिए इन मेन. देन Bulbourethra glands, the Cowper's gland. What is the Cowper's glands? Pea-sized pear at base of the penis produce about 10% of the semen and alkaline mucus function. Like it is alkaline in nature. So why alkaline? क्यों होता है? Alkaline nature इसका क्यों है? Cowper's gland nature क्यों होती है? सबसे पहली बात, ये paired structure होता है, ठीक है? दो होती हैं. Small size होता है, like pea size की तरह होता है, ठीक है? और at the base of the penis, penis की base के ऊपर ये अटैच होता है. या देख सकते हैं कि आप बेस ऑफ द पेनिस पे ये लोकेटेड होता है. अ शॉर्ट डक्ट फ्रॉम ईच ग्लैंड एंटर्स द प्रॉक्सिमल एंड ऑफ द पिनाइल यूरिथ्रा. ये पिनाइल यूरिथ्रा में थोड़ा सा पोर्शन इसका पिनाइल यूरिथ्रा में भी पाया जाता है जब सेक्सुअल स्टिमुलेशन होती है, ठीक है? इन रिस्पॉन्स टू सेक्सुअल स्टिमुलेशन द बल्बोरेथ्रा यूरिथ्रल ग्लैंड सिक्रीट एन एल्कलाइन म्यूकस लाइक फ्लूइड. लाइक जो एल्कलाइन म्यूकस लाइक फ्लूइड सिक्रीशन होती है सेक्सुअल स्टिमुलेशन के दौरान, तो वो काउपर्स ग्लैंड्स करते हैं. सीमन 2-5 milliliters ejaculate. Ejaculation of semen by pelvic floor and penile muscles like sympathetic division induces peristalsis in tract. Constituents, इसके constituents क्या हैं? Sperm है 22,000 million sperms per milliliter. Number second is the seminal fluid, see above the glands. Like glands के portion में seminal fluids हमने पढ़ लिया है. Number third is the proteases and the seminiplasmin. Penis रूट इज फिक्स टू स्केल रैमस. स्केल रैमस में इसकी रूट जो है वो फिक्स होती है बॉडी विद इरेक्टाइल टिश्यूज. बॉडी इज कंसिस्ट ऑफ इरेक्टाइल टिश्यूज. ऑल द बॉडी ऑफ द पेनिस इज कंसिस्ट ऑफ इरेक्टाइल टिश्यूज. व्हाट इज द ग्लैंड? द इनलार्जमेंट ऑफ द कॉर्पस स्पंजियोसम प्रिप्यूस. ये जो इनलार्जमेंट ऑफ कॉर्पस स्पंजियोसम जो कनेक्टिव टिश्यू से लेयर बनी जाती है उससे ग्लैंड कहा जाता है. प्रिप्यूस क्या होती है? प्रिप्यूस फॉर स्किन होती है जो कि सर्कमसीजन के दौरान उतार दी जाती है. परपेचुअल ग्लैंड क्या होते हैं? प्रोड्यूस सिमिग्मा सपोर्ट्स टू बैक्टीरियल ग्रोथ सच एज इकोलाई. इकोलाई की ग्रोथ के लिए परपेचुअल ग्लैंड्स होते हैं ताकि वो सपोर्ट करें बैक्टीरियल ग्रोथ को. प्रोड्यूस मैग्मा. देन स्पर्मेटिक कॉर्ड कैन बी पल्पेटेड एज इट पासिस ओवर द प्यूबिक ब्रेम. कॉन्स्टिट्यूट्स पेम्पनीफॉर्म प्लेक्सस ऑफ द स्पर्मेटिक वेन. नंबर सेकंड इज द स्पर्मेटिक आर्टरी डक्टस डेफरेंस लिम्फेटिक्स एंड द नर्व इलोगियोनल एंड जेनिटोफ्यूमरल. Ejaculatory ducts. The ejaculatory ducts are two tubes about 2 centimeters long, each formed by the union of the duct from a seminal vesicles and a deferent duct. They pass through the prostate gland and join the prostatic urethra, carrying seminal fluid and spermatozoa to the urethra. Then prostate gland. The gland weighs about 8 grams in youth, but progressively enlarges, hypertrophies with age, and is likely to weigh about 40 grams by the age of 50. The gland, the prostate gland. Weight of the prostate gland functions. The prostate gland secretes a thin milky fluid that makes up about 30% of the volume of the semen and gives it its milky appearance. It contains a clotting enzyme which thickens the semen in the vagina, increasing the likelihood of the semen being retained close to the cervix. Here's the structure, and you have to label all the structures of the penis. Okay, you should know. 100 million spermatozoa per milliliter if not ejaculated. अगर ejaculated नहीं होता तो फिर क्या होता है? Sperm gradually lose your fertility. Sperms जो हैं वो अपनी fertility को lose करना शुरू हो जाते हैं कुछ महीनों में और वो दोबारा से epididymis उसे reabsorb कर लेती है, ठीक है? Then the nerve supply of the penis and the scrotum. Genital tract structures related to the urinary organs.
like urinary bladder, urethra, and vas deferens, seminal vesicles, lobes of the prostate. Like there are the four lobes, like inferior, posterior, inferolateral, superior, medial, and anterior medial. These are the lobes of the prostate. Zones of the prostate, zones include the fibromuscular stroma, transitional zone, central zone. You have to label all these zones, okay? Anatomy means there is a superficial structures anatomy, okay? Anatomy mein aapne just labeling karni hoti hai ki kaun si cheez kahan hai aur kis cheez ka kya naam hai, theek hai? Uske functions ko padhna is not anatomy. To ye aapko just naam yaad hone chahiye aur pata hona chahiye ki ye kahan par present hai.